हाय गाइस, मेरा नाम है सूरत और आप देख रहे हैं कस्टम टेक रिव्यूज़। आई एम सॉरी गाइस, इतने दिनों से वीडियोस नहीं आ रही थी, बट आज हम लोग बात करने वाले हैं फायरबोल्ट अल्ट्रॉन स्मार्ट वॉच के बारे में। तो बेसिकली ये जो वॉच है ये काफ़ी कुछ अपने साथ प्रोवाइड करता है। इसकी प्राइसिंग 3,999 रुपये देखने को मिल जाती है। इसमें आप लोग को एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, साथ ही इसमें आप लोग को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो गाइज, अगर आप लोग एक अच्छा स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो जिसकी प्राइस भी थोड़ी कम हो और अच्छे स्पेक्स और अच्छे बिल्ड के साथ आया, तो डेफिनेटली ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है। सो लेट्स बिगिन द वीडियो। सो गाइज, डेफिनेटली इसमें भी कुछ प्रोज एंड कॉन्स देखने को मिल जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, मैं प्रोज के बारे में कुछ कहना चाहूंगा, उसके बाद मैं कॉन्स के बारे में बताऊंगा। सो गाइस, सबसे पहले इसके हाईलाइटिंग चीज के बारे में बात करना चाहूंगा मैं, जो कि है इसका डिस्प्ले। इसमें आप लोग को 1.2 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है विथ AOD, मतलब ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी यहाँ पे आप लोग को सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से काफी अच्छी चीज है। इस बजट प्राइस पॉइंट में आप लोग को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, तो डेफिनेटली काफी एक अच्छी बात हो जाती है। और अगर डिस्प्ले की बात की जाए तो बिल्कुल भी पिक्सलेटेड नहीं लगता, काफ़ी अच्छे लगते हैं। डीप ब्लैक्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं। ऑब्वियसली इसमें एमोलेड डिस्प्ले है तो काफ़ी अच्छा डिस्प्ले यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाता है। लाइक आउटडोर कंडीशन में और धूप में भी बिल्कुल ये विजिबल रहता है, बिल्कुल भी आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी इसको यूज़ करने में। लाइक आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो कि किस तरह से ये आउटडोर कंडीशन में परफॉर्म करता है। हालांकि नॉइस इवॉल्व 2 में भी एमोलेड डिस्प्ले आप लोगों को देखने को मिल जाता है, बट उससे स्लाइटली मुझे ये बेटर लगा फायरबोल्ट अल्ट्रॉन का डिस्प्ले। बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो इसमें आप लोग को मेटालिक बॉडी देखने को मिल जाती है, साथ ही इसमें आप लोग को पूरा मेटल का फ्रेम देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इसे प्रीमियम सा लुक प्रोवाइड करता है। लाइक आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो, साइड में आप लोग को क्राउन देखने को मिलता है। कोई गिमिक नहीं है, बल्कि ये रोटेटिंग क्राउन है। इसको आप लोग रोटेट करके अपने वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो, या फिर ये एज अ फंक्शन की भी आप लोगों का काम करता है। तो काफ़ी एक अच्छी चीज़ रहती है, इसका जो क्राउन है वो काम करता है। और इसमें आप लोगों को एक रेड एक्सेंट देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी इसको कूल सा एक लुक प्रोवाइड करता है। बेसिकली ये जो वॉच है इसमें आप लोगों को 2 कलर वेरिएंट देखने को मिल जाता है। एक ब्लैक कलर आता है और एक ये ग्रेइश टाइप का कलर देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे पास है। सो इस बिल्ड क्वालिटी की तो बात हमने कर ली, और अब बात करते हैं इसके UI के बारे में। UI जो है इसका काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद आया, काफ़ी स्मूथ आप लोग को एक्सपीरियंस देता है। लाइक अगर आप लोग स्वाइप करते हो तो आप लोग को डेफिनेटली एक प्रीमियम वॉच की ये फील लाकर देता है। बट मुझे यहाँ पे अभी भी एक चीज़ थोड़ी सी दिक्कत लगी कि इसमें जो मेनू वगैरह है, जो आइकन्स है, थोड़े से चाइल्डिश, थोड़े से कार्टूनिस्ट टाइप के लगते हैं। मैंने पहले भी कहा है कि फायरबोल्ट के वॉचेस में थोड़े से जो आइकन्स है और थोड़े से इम्प्रूव होना चाहिए। बाकी वॉच काफ़ी ज़्यादा मिनिमलिस्टिक सा लगता है, काफ़ी अच्छे रहते हैं इसमें। वॉच फेसेस की बात करें तो इसमें आप लोग को बहुत सारे वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। लाइक आप लोग इसमें कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो, बट यहाँ पे नॉइस इवॉल्व 2 जो स्मार्ट वॉच आया है उसमें आप लोग कस्टम वॉच फेसेस नहीं लगा सकते हो। सो इस चीज़ का आप लोग ध्यान देना। अगर आप लोगों को कस्टमाइजेशन का ज़्यादा शौक है तो आप लोग डेफिनेटली फायरबोल्ट अल्ट्रॉन की तरफ ही जाना, ना कि नॉइस इवॉल्व 2 के तरफ। सो यस, काफ़ी एक अच्छी चीज़ रहती है कि इसमें आप लोग को कस्टम वॉच फेसेस लगाने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ट्रैकिंग की बात करें तो इसमें आप लोग को HR सेंसर, SPO2 सेंसर्स देखने को मिल जाता है, और मोशन कैप्चर करने का भी सेंसर्स देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप लोग का जो फिटनेस वगैरह वो ट्रैक होता है। ट्रैकिंग की बात करूं तो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा काफ़ी अच्छा यहाँ पे रिजल्ट लाकर ये दे रहा है। एक चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी कि इसमें आप लोग को एक्सीडेंटल स्टेप्स काउंट उतने ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। लाइक 1 से 2 स्टेप्स हो सकता है कि एक्सीडेंटल स्टेप काउंट ये कर ले, बाकी टाइम ये काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है। मैंने पहले भी कहा है, अभी भी कहूँगा कि आप लोग इसमें SPO2 देखने को मिल जाता है, बट अगर आप लोग कोई सीरियस प्रॉब्लम से फेस कर रहे हो तो डेफिनेटली आप लोग मेडिकल ग्रेड इक्विपमेंट की तरफ ही जाना, ना कि कोई स्मार्ट वॉच पर रिलाई करना। और साथ ही इसमें आप लोग हार्ट रेट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी कन्वीनियंट से रिजल्ट लाके देता है। मैंने बहुत बार टेस्ट करा है तो उसमें काफ़ी सही रिजल्ट्स लाके ये दे रहा है मुझे। और एक चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा गाइस, अगर आप लोग इसे और नॉइस इवॉल्व 2 में कंफ्यूज हो कि इनमें से कौन सा लेना सही रहेगा, किसमें ज़्यादा अच्छी आप लोगों को ट्रैकिंग देखने को मिल जाती है, फायरबोल्ट वाला जो वॉच है इसको अगर आप लोग नॉर्मल सरफेस पे भी रख दे दो तो यहाँ पे हार्ट रेट वगैरह ये काउंट नहीं करता है। जबकि नॉइस इवॉल्व 2 यहाँ पे आप लोग को, अगर आप लोग कोई नॉर्मल सरफेस पे रख देते हो या फिर टेबल पे रख देते हो तो वहाँ पे आप लोग का हार्ट रेट काउंट कर लेता है। सो इससे पता लगता है कि इन्होंने फेक सेंसर्स नहीं डाले, जेन्युइन सेंसर है जो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। सो गाइज,
प्रोज की बात तो हमने कर ली। यहाँ पे डेफिनेटली प्रोज के साथ साथ कुछ कॉन्स भी है जिसके बारे में मैं जरूर से बात करना चाहूंगा। इसमें जो स्लीप ट्रैकिंग है ना, वो मुझे बिल्कुल भी एक्यूरेट नहीं लगा। इसमें मतलब जो एक्यूरेसी बहुत ही बेकार लगी। लाइक मैं यहाँ पे डीजो वॉच भी यूज कर रहा था कुछ टाइम से, डीजो वॉच 2, उसका जो स्लीप ट्रैकिंग है काफी अच्छा लगा। और उससे भी ज्यादा अच्छा लगा मुझे नॉइस ब्रियो का, उसका स्लीप ट्रैकिंग तो काफी बवाल था भाई। बट इसका स्लीप ट्रैकिंग उतना ज्यादा मुझे इंप्रेसिव नहीं लगा, काफी बेकार से लगा। अगर आप लोग सीरियसली अपना स्लीप ट्रैकिंग करना चाहते हो तो डेफिनेटली मैं कहूंगा कि आप लोग इसको इग्नोर करो, आप लोग नॉइस की तरफ जा सकते हो, क्योंकि नॉइस में जो स्लीप ट्रैकिंग है काफी ज्यादा अच्छी रहती है, मैंने देखा है। सेकेंडली मुझे यहाँ पे एक काफी दिक्कत वाली चीज लगी जो कि है इसके स्ट्रैप की क्वालिटी डेफिनेटली काफी ज्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है, बट यहाँ जो स्ट्रैप्स है ये रिमूवेबल नहीं है। सो ये मुझे काफी बुरी चीज लगी। लाइक अगर आप लोग को कस्टमाइजेशन का शौक है तो आप लोग इसे इग्नोर कर सकते हो और आप लोग नॉइस इवॉल्व 2 की तरफ जा सकते हो। उसमें आप लोगों को कस्टमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लाइक आप लोग थर्ड पार्टी स्ट्रैप्स लगा सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे ग्रे वाला कलर ले रहे हो तो आप लोग को काफी संभाल के रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोग स्ट्रैप चेंज नहीं कर सकते, ये गंदे भी हो सकते हैं। तो आप लोग इस चीज का भी यहाँ पे ध्यान देना। इसमें जो वाइब्रेशन मोटर दिया गया है वो उतना इंप्रेसिव मुझे नहीं लगा। लाइक यहाँ पे अगर आप लोग घर में हो तो फिर आप लोग वाइब्रेशन मोटर सही लग सकता है। अगर आप लोग ट्रैफिक वगैरह में हो तो आप लोग का कब वाइब्रेट कर रहा है आप लोग को ये पता नहीं लगेगा। आउटडोर कंडीशन में उतने अच्छे तरीके से काम नहीं करता है। तो मैंने यहाँ पे एक चीज नोटिस करी कि यहाँ पे अगर आप लोग वर्कआउट मोड ऑन करते हो तो इसके साथ आप लोग म्यूजिक कंट्रोल वाला ऑप्शन यूज नहीं कर सकते। डेफिनेटली इसमें म्यूजिक कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट वर्कआउट मोड के दौरान वो म्यूजिक कंट्रोल आप नहीं कर सकते वॉच के थ्रू। आप लोग को अपने फोन से ही म्यूजिक को चेंज या फिर बैकवर्ड फॉरवर्ड करना पड़ेगा। तो इस चीज का भी आप लोग ध्यान देना। ये छोटी छोटी चीजें हैं जो काफी मैटर करती है। कई लोगों को हो सकती है कि आपको ये थोड़ी सी छोटी मैटर लगे, बट किसी किसी को ये काफी ज्यादा मैटर करती है। इसमें से आप लोग अलार्म सेट नहीं कर सकते। आप लोग को जो द फिट करके ऐप आता है फायरबोल्ट को, उससे आप लोग को अलार्म सेट करना पड़ेगा। डायरेक्ट आप लोग वॉच से अलार्म सेट नहीं कर सकते। इस चीज का भी आप लोग ध्यान देना। इसमें आप लोग 2 वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं ऑलवेज ऑन में, एक डिजिटल है एक एनालॉग है। तो मुझे काफी अच्छा लगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, नो डाउट। बट इंडोर कंडीशन में तो काफी अच्छी तरीके से ये काम करता है, बट आउटडोर कंडीशन में बिल्कुल भी ये विजिबल नहीं रहता है। चाहे वो आप लोग धूप में देखो या फिर नॉर्मल डे लाइट कंडीशन में देखो, ऑलवेज ऑन उतने अच्छी तरीके से काम नहीं करता है। और एक चीज यहाँ पे आप लोग को मैं कहना चाहूंगा कि अगर आप लोग ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यहाँ पे यूज कर रहे हो तो आप लोग का रेस टू वेक काम नहीं करेगा। लाइक यहाँ पे अगर आप लोग अपने हैंड को मूव करोगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिस्प्ले लिट अप नहीं होगा। आप लोग को क्राउन को प्रेस करके देन यहाँ पे आप लोग अपना वर्क कर सकते हो वॉच के साथ। अगर मैं यहाँ पे फाइनल वर्डिक्ट की बात करूँ ना, तो मेरे हिसाब से अगर आप लोग एक अच्छा स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो जिसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा हो, डिस्प्ले काफ़ी अच्छा हो और ओवरऑल काफ़ी अच्छा पैकेज हो, तो यस देन यू गुड टू गो, जाके इसे परचेस कर सकते हो। मेरे हिसाब से मेरा वन ऑफ द फेवरेट अभी तक ये रहा है। सो गाइज इस वाले वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे यार नए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। आई थिंक हम लोग का दिसंबर तक तो नहीं हो पाएगा 1K का टारगेट, क्योंकि मैं बीच में 1 महीने तक रेगुलर नहीं था यूट्यूब पे, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया ही। तो फिर भी यार सपोर्ट करना। सो गाइज मेरे पास यहाँ पे नॉइस बड्स प्राइमा भी आ चुके हैं, इसका भी रिव्यू आप लोग को जल्दी देखने को मिल जाएगा। सो अगर आप लोग को इसका रिव्यू देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि आप लोग को इन फ्यूचर जो नोटिफिकेशन है इस वीडियो की मिल जाए। तो अभी के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। पीस।